इस सर्दी ज़ुकाम से तो मेरा सर ही घूम रहा है। रेगुलरली हाथ धोने से हम कैसे सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से अपने आप को बचा सकते हैं। रेगुलरली गर्म पानी पीने का सर्दी, ज़ुकाम और खांसी पर क्या असर है? क्या काढ़ा पीने से सर्दी, ज़ुकाम और खांसी पर कुछ असर होता भी है कि नहीं? इन सब सवालों के जवाब आगे हमें इस वीडियो में मिलेंगे। इस वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे आसान तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने आप को सर्दी, खांसी और ज़ुकाम से बचा सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर जावेद। दोस्तों, सर्दियों में खांसी और ज़ुकाम से बचने के 2 ही तरीके हैं, तीसरा और कोई तरीका है ही नहीं। पहला तरीका है प्रिवेंशन का और दूसरा तरीका है इम्यूनिटी को बढ़ाने का। पहले बात करेंगे हम प्रिवेंशन की। दोस्तों, आपको पता ही होगा, प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। प्रिवेंशन के 2 तरीके हैं। पॉइंट नंबर 1, कभी भी अपने हाथों से अपने नाक, आँख या मुंह को न छुएं, क्योंकि ऐसा करने से वायरसेस और बैक्टीरिया आसानी के साथ आपके जिस्म में दाखिल हो सकते हैं और आप बीमार पड़ सकते हैं। इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि आप बार बार या रेगुलरली अपने हाथों को साबुन से हाथ साफ करते रहें। दूसरा पॉइंट है ओवर क्राउडिंग को प्रिवेंट करना। दोस्तों, हम अक्सर विंटर्स या सर्दियों में एक ही कमरे में रहते हैं, जब हम अपने वेंटिलेशन का ख्याल भी नहीं रख पाते हैं, जिससे भी आसानी के साथ वायरसेस और दूसरे ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के अंदर दाखिल हो सकते हैं। दोस्तों, कितने आसान है ये दोनों तरीके, लेकिन हम फिर भी नहीं कर पाते हैं। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरी चैनल डॉक्टर जे को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। दोस्तों, प्रिवेंशन के 2 तरीके तो मैंने आपको बताए। अब मैं 3 तरीकों के ज़रिए ये बताऊंगा कि इम्यूनिटी आप कैसे बढ़ा सकते हैं। पॉइंट नंबर 1, रोज़ाना गर्म पानी का रेगुलर इस्तेमाल करते रहें। गर्म पानी पीने से आपका मेटाबॉलिज्म इंक्रीज़ हो जाता है, आपकी इन्फ्लेमेशन कम हो जाती है, आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम मॉइस्ट और हेल्दी रहता है और हार्मफुल टॉक्सिन्स जिस्म से आसानी के साथ बाहर निकल आते हैं। इन्हीं वजहों से आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ जाती है। अगर आप इस गर्म पानी में एक नींबू भी ऐड करें, क्योंकि नींबू में तो विटामिन सी होता है, उससे और भी इस गर्म पानी का फ़ायदा आपको मिलेगा। दूसरा पॉइंट है काढ़े का इस्तेमाल। दोस्तों, हम अक्सर सर्दियों में देसी काढ़े का इस्तेमाल करते हैं। ये हमारी इम्यूनिटी को काफ़ी बूस्ट करता है। इस काढ़े को बनाने का तरीका ये है कि आप 1.5 कप पानी में आधा चम्मच कूटा हुआ अदरक डालें। इसके साथ ही 1 दालचीनी, 2 से 3 तुलसी के पत्ते और 2 से 3 काली मिर्च के दाने इसमें ऐड करें और 5 मिनट तक इस पानी को उबालें। इसके बाद इस पानी को आप छान कर एक कप में डालें और उसमें 1 चम्मच हनी या शहद को ऐड करें और यही आप दिन में 2-3 बार 1-1 कप पीते रहें। दोस्तों, तीसरा पॉइंट है इम्यूनिटी को बढ़ाने का सबसे बेस्ट तरीका है एक्सरसाइज। चाहे हम छोटे हों, जवान हों या बूढ़े हों, हमको एक्सरसाइज करने की आदत हमेशा डालनी चाहिए और एटलीस्ट, अगर कुछ नहीं तो एटलीस्ट 5 मिनट तो हमें सर्दियों में एक्सरसाइज रोज़ करनी ही चाहिए। दोस्तों, अब वीडियो के आखिर में मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि ये जो तरीके मैंने बताए, क्या ये तरीके इतने मुश्किल हैं कि आप इनको कर ही नहीं पाएंगे? आइए आज सब आप मेरे से ये वादा कर लें और ये ओथ ले लें कि आप आज से ही ऐसी छोटी सी शुरुआत करके अपनी ज़िंदगी में ही अपने सेहत के हवाले से एक नई सुबह का आगाज़ करेंगे। रिमेंबर, इट इज़ नेवर टू लेट टू मेंड। अगर आपको इस वीडियो से कोई अच्छी नॉलेज मिली हो तो इस वीडियो को काइंडली लाइक और शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। और हाँ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आइंदा भी आपके लिए ऐसी ही मालूमाती और नॉलेजेबल वीडियोज़ लाता रहूँ। थैंक यू।